भाई ये क्या आ रहा, ओ भाई ये क्या आ रहा, ओ भाई ये क्या आ रहा, ओ भाई ओ झील टॉप लागेलू कमरिया, आहा कमरिया उहू मरिया कोरेला पालोप लॉलीपॉप लागेलू गावेलू जब लिपस्टिक फूले यारा डिस्टिक लगावेलू जब लिपस्टिक। तो गाइस गाना ही समाप्त करता हूँ। व्हाट इज दिस रेस को लगाना चाहते मेरे से, व्हाट इज दिस। ओहो ओहो, ओ भाई ये क्या आ रहा, ओ भाई ये क्या आ रहा, ओ भाई ये क्या आ रहा, ओ भाई ओ भाई क्या है यार, ये लोग बीच में आ जा रहे हैं यार। इस ताव को देखो, आगे रोड खराब है तो मैं यहाँ से लेफ्ट में लेता हूँ गाड़ी ना यार, ये लेफ्ट में भी आ रहे हैं भाई। क्या है ये क्या है, व्हाट इज दिस। लोग ये देखो, इसने लगता है साइड में दबाएगा। हाँ गुड बॉय गुड बॉय गुड बॉय। ये है जल निगम का ट्रक है भाई। ये पीछे से कौन हॉर्न ले रहा है मेरा, ये साइड से निकाल लो। हाँ तो देखो पीछे का हॉर्न दे जा रहे यार, बताओ यार। जी और जीने दो यार, क्यों परेशान कर रहे हो। अब आ चुके हैं हम वसुंधरा के चौराहे पे, और इससे अगला चौराहा है बुद्ध चौक। तो गाइस सपोर्ट करते रहो यार। अगर अच्छा लगे मेरा वीडियो तो जरूर यार, दिल से बोल रहा हूँ मैं आपको, जरूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और सपोर्ट जरूर करिए। मेरा पर्पस है यार 40 चलाओ यार, 40 चला के सही रहता है यार मेरे हिसाब से। तो ये देखो भाई, ये देखो भाई, ये देखो भाई, क्या है यार, ये सब हमारे साथ ही क्यों करते हैं यार, बाइक वालों के साथ ही है बताओ यार। मतलब मैं गाड़ी लेके आ रहा हूँ, भाई मेरे को देख रहा है, फिर भी वो ब्रेक नहीं मार रहा है यार, बताओ। वो एक्चुअली मैं ही मेन रोड पर, वो तो साइड से आ रहा है ना। चलो कोई नहीं, जिंदगी में और भी मोड़ आएंगे तो हम आगे पीछे नहीं हट सकते गाइस। को चलना है और बहुत आगे जाना है। तो यहाँ से मेरी स्पीड हल्की सी बढ़ती हुई इंद्रापुरम में आपका स्वागत है लिख के आ गया गाइस। तो मैं भी इंद्रापुरम में आ चुका हूँ और मुझे आ रहा है गुस्सा। क्यों आ रहा है पता नहीं यार, क्यों गुस्सा आ रहा है मुझे, क्योंकि यहाँ से लेते हैं हम यू टर्न। तो यू टर्न मैंने ले लिया है। इसने इंडिकेटर दिया भाई, इंडिकेटर जरूर देना चाहिए, कभी मैंने भी इंडिकेटर दिया। बाइक वाले ने कितने इंडिकेटर नहीं दिया यार, क्या सीन है यार बाइक वाला ना। मंदिर आ गया, हाथ जोड़ लेते, जय हो भगवान, और चलते हैं। भगवान हमारी राइड सफल बनाना। और आधी राइड मैंने कंप्लीट कर दिया क्या। ये भाई देखो, ये मस्त जा रहा है अपना, मेरे हिसाब से तो क्या कर रहा होगा ये, फोन तो लग रहा है क्या ये। हाँ भाई फोन तो लग रहा है, मुझे पता था। तो अब तो राइड मस्त होने वाली है गाइस, स्पीड भी बढ़ने वाली है। ये आ गया है एक हाईवे। देखो ये देखो भाई, ये स्कूटी वालों को डर लगता है यार, ये स्कूटी वाले ना देखो ओवरटेक कर दिया भाई ने कर दिया ओवरटेक, भाई ने कर दिया ओवरटेक। ऐसे मान रहे हो, हल्के में ले रहे हो तुम भाई को यार। भाई ने अच्छी गाड़ी ओवरटेक कर दिया यार। ओए होए, मौसम देख रहे हो, वाह हवा देख रहे हो भाई साहब, हवा इतनी टॉप की हवा आ रही है भाई, पूछो मत, हवा मस्त हवा आ रही है यार। तो ओए होए भाई, ये बहुत तेज जा रहा है, क्या बात है। क्या सिमरन जान जी लो अपनी जिंदगी। सिमरन जिंदगी जीने के लिए बोला मैंने, लेफ्ट मुड़ने को नहीं बोला यार।